Hello, welcome to Arbind Singh Academy. We are discussing tissues and this is a lecture number 3. So I hope you have already watched like part 1 to part 2 before watching part 3. And in last lecture we had discussed about the plant tissue, and in that we had discussed about the two different type of tissues are there, meristematic tissue and permanent tissue. So in meristematic tissue we had discussed on the differentiation basis of their pergence in the plant. We had discussed about that the apical, lateral and intercalary. There are three type of meristematic tissues, and we had discussed about their role as well, their function as well. Today we are going to discuss the brief story of all these revision type of work on this, and thereafter we will discuss about the importance of meristematic tissue, what are the importance, and thereafter we will discuss about some permanent tissue, their characteristics and their function as well. So let me start today about the revision of the previous lecture, what we had discussed in the previous lecture, and for few minutes, just 2 minutes I'll take for that, and thereafter we will discuss about the new, what we have not discussed. So this tissue, what we have discussed earlier age, in the previous lecture, we are discussing, this is lecture number 3, and we are discussing the tissue, topic tissue, and this is meristematic tissue, what we are discussing. So in meristematic tissue, there are, this is a, depending upon the location, we had discussed that meristematic tissue are helpful in growth of the plants, and depending upon the position, they can be divided into three different category. One is apical meristem, another is intercalary meristem, and third is lateral meristem. Apical meristem are basically of two types, you know. So one is called shoot apex and root apex. We had discussed this in a previous lecture, that there is a shoot apex and root apex. Shoot apex and root apex. Shoot apex and a root apex. A root apex. This is what we had discussed, that this is a shoot apex. Ye hai shoot apex. Shoot apex. Which are responsible, which is present at the top of the tip of the plant, and which is helpful for growth of the plant in upward direction, that is a vertical growth in upward direction, is responsible, shoot apex is responsible for this, and it is present in the tip of the plant and covered by the small leaf, right now leaf covers. So and the another edge here, the root apex, that is basically here a root and covered by a root tip, you say root tip, and this is called root apex, root apex, and they are responsible for downward growth of the root. And it means whether it is upward, shoot apex is responsible for upward growth and root apex is responsible for downward growth. It means that this apex meristem is responsible for longitudinal growth of the plant. So it is responsible for longitudinal growth of the plant. It is responsible for longitudinal growth of the plant. So apical meristem is responsible for, it is responsible for longitudinal growth of plant, right? It is responsible for longitudinal growth of the plant. Intercalary, इसमें ये जो होता है, ये shoot apex और root apex की मदद से ये inter longitudinal growth होता है. Intercalary, they are found, इसके बारे में ये भी लिख सकते हैं, पिछले दिन बात किया था, they are found at the tip of plant or root of plant, ये जो intercalary meristem होता है,
ये लीफ के बिगिनिंग में होता है या तो, या इंटर नोड के बीच में होता है। यहाँ पे लीफ के बिगिनिंग में, लीफ के बिलो द लीफ एंड और इंटर नोड के बीच में होता है। यहाँ पे ये क्या करता है, ये जो होता है ये न्यू स्टेम को डेवलप करने में या लीफ, न्यू लीफ को ग्रोथ करने में या निकलने में मदद करता है। तो ये इंटर कैलरी इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर, दिस इज इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फाउंड एट द बेस ऑफ लीफ एंड बिटवीन इंटर नोड नोड्स, राइट ना। ये एंड इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर व्हाट, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर सिबल फॉर ग्रोथ ऑफ न्यू स्टेम और लीफ ऑफ द प्लांट्स, राइट। सो ये है न्यू स्टेम और लीफ ऑफ द प्लांट्स, न्यू स्टेम और लीफ ऑफ द प्लांट्स। तो ये यहाँ पे इसलिए प्रेजेंट होता है यहाँ से, ये दूसरा यहाँ पे लीफ निकल सकता है, इस तरह से यहाँ पे अलग से यहाँ से एक और स्टेम निकल सकता है। तो इन सब के चीजों के लिए, ये डेवलपमेंट के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है, जो इंटर कैलरी मेरिस्टेम होता है। लैटरल मेरिस्टेम ये क्या है, ये जो है बेसिकली ये ओवरऑल आइसोडायमेट्रिकली ग्रोथ, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर, it is found at the bottom of plants and it is responsible for isodiametrically growth of the plant, right? It increases the growth of the plant, growth of the plant. It increases growth मतलब मोटाई, ऐसे ये मोटाई growth of the plant, जो कि हमने ये सारी बात पिछले क्लास में किया था। अब इसके ये कुछ करेक्टरिस्टिक्स बात करेंगे कि ये जो मेरिस्टेमिक टिश्यू है इनकी क्या करेक्टरिस्टिक्स है। तो इनकी करेक्टरिस्टिक्स पे बात करते हैं, मेरिस्मेटिक टिश्यू की क्या करेक्टरिस्टिक्स है, राइट। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मेरिस्मेटिक टिश्यू, सो लेट मी डिस्कस दिस करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मेरिस्मेटिक टिश्यू, ठीक है। पहला करैक्टर क्या है, पहला करैक्टर ये है, दे आर हेल्पफुल इन ग्रोथ ऑफ द प्लांट। और ये पैरेंट टिश्यू होता है, दे आर पैरेंट टिश्यू which can generate other tissues, right? तीसरी जो पॉइंट हो सकती है, they have thin
cellulose wall. Cellulose wall. Right now? And fourth point, they have no vacuoles or less vacuoles. Right? Fifth point, आप yes कह सकते हैं कि मैं यहाँ पे fifth point ऐसे लिखता हूँ. Fifth point, what is that? They have dense cytoplasm. Dense cytoplasm. Dense cytoplasm. So that they have power to divide the cell. Power to divide the cell. Right now? Power to divide the cell and generate the new cells. You know, चूंकि vacuoles होते नहीं है, बहुत ज्यादा dense cytoplasm होता है. Dense cytoplasm का मतलब ये है कि compactly, आप अगर dense cytoplasm होगा तो vacuoles होगा नहीं. Vacuoles होगा नहीं तो क्या होगा? Compactly packed होगा. They are compact. And so, they have no intercellular space. Intercellular space. इसका मतलब ये है कि ये जो होता है, कंपैक्ट है, इंटरसेलुलर स्पेस नहीं है. इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे ये कंपैक्ट होते हैं, इनके बीच में कोई स्पेस नहीं होता. राइट? ये इस तरह से पैक्ड होते हैं, इस तरह से पैक्ड होते हैं. राइट? तो इनके बीच में कोई स्पेस नहीं होता और ये पूरी तरह से डेंस साइटोप्लाज्म से भरे होते हैं. इनकी पावर होती है जो इसे डिवाइड कर सकता है, और बिकॉज ऑफ इट पावर टू डिवाइड इट कैन जेनरेट. राइट? इट कैन हैव, नेक्स्ट पॉइंट, इट इज राउंड ओवल रेक्टेंगुलर एंड मल्टी एटसेट्रा एंड मल्टी पॉलीगन शेप. इसका मतलब ये हुआ कि इसका कोई भी रेगुलर शेप नहीं होता, इसके कोई भी शेप हो सकते हैं और ये किसी भी शेप का हो सकता है. इसका मतलब ये सारी करेक्टरिस्टिक्स हैं इनके, और इन सारी करेक्टरिस्टिक्स की वजह से मेरिस्मेटिक टिश्यू जो है ये प्राइमरी टिश्यू कहलाता है. ये सेकेंडरी टिश्यू नहीं है, ये प्राइमरी टिश्यू है. और ये प्राइमरी टिश्यू जो है ये दूसरे टिश्यू को जनरेट करता है, और ये पूरी की पूरी प्लांट के ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है. ये बात मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गई होगी कि प्लांट के ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है ये मेरिस्मेटिक टिश्यू. और इनके जो अलग अलग पोजीशन में, ये सब जगह नहीं पाया जाता, ये स्पेसिफिक पोजीशन पर प्लांट में पाया जाता है. तो इन सब के बाद अब हम बात करेंगे परमानेंट टिश्यू का. आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से. अब इसके बाद हम परमानेंट टिश्यू की बात करते हैं. ठीक है? तो परमानेंट टिश्यू की बात जब हम करेंगे तो ये मेरिस्मेटिक टिश्यू में क्या होता है कि मोस्टली जो सेल होते हैं वो लाइव सेल होते हैं. इसमें जो सेल्स होते हैं वो लाइव होते हैं, जबकि परमानेंट टिश्यू में बहुत सारे सेल्स ऐसे होते हैं जो डेड सेल्स होते हैं. तो टिश्यू में डेड सेल्स होने की वजह से वो परमानेंट होते हैं, यानी उसमें कोई चेंजेज नहीं होता. और कोई चेंजेज नहीं होने की वजह से परमानेंट टिश्यू बेसिकली सपोर्टिव रोल में काम आता है. एक सपोर्टिव रोल में काम आता है परमानेंट टिश्यू. इसलिए हम उनकी बारी बारी से चर्चा करते हैं कि परमानेंट टिश्यू में भी दो तरह के टिश्यू होते हैं. एक सिंपल परमानेंट टिश्यू होता है, दूसरा होता है कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू, जिसकी चर्चा हमने पिछली क्लास में किया था. अब हम आज परमानेंट टिश्यू, सिंपल परमानेंट टिश्यू के बारे में बात करेंगे, या पहले परमानेंट टिश्यू होता क्या है इसकी चर्चा करते हैं, फिर सिंपल परमानेंट टिश्यू के बारे में भी बात करेंगे. तो आइए अब नए टॉपिक पे चलते हैं, है ना.
और इस टॉपिक पे मेरिस्मेटिक टिश्यू आपको मेरे ख्याल से खूब अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। और अब हम बात करते हैं परमानेंट टिश्यू की। तो परमानेंट टिश्यू क्या कैसे बनता है, पहले ये तो हम बताएं कि जैसे हमने कहा कि मेरिस्मेटिक टिश्यू जो है वो क्या होता है, ये पैरेंट टिश्यू होता है, यानी कह सकते हैं कि पैरेंट क्या करते हैं, पैरेंट एक होता है जिनसे ओरिजिन होती है, बच्चों की ओरिजिन होती है, बच्चे पैदा होते हैं, उसी तरह से ये पैरेंट टिश्यू है। तो इससे जो होती है वो नए टिश्यू, इससे नए सेल्स डेवलप होते हैं। और नए सेल्स क्या करते हैं, अब नया सेल्स होगा, नया जैसे बच्चा पैदा होता है तो क्या करता है, वो काम धंधा करता है, कुछ नया काम उसको देते हैं, पढ़ने का काम दे देते हैं, कुछ और काम दे देते हैं, जो भी काम होता है जिस काम के लायक होते हैं कि उसको काम दे देते हैं। और काम करते करते फिर वो क्या होता है, वो धीरे धीरे वो काम के आदि हो जाता है, फिर वो बूढ़ा हो जाता है, फिर अपनी एबिलिटी खो देता है और फिर क्या होता है, वो डेड हो जाता है। वैसे ही यहाँ पे भी मेरिस्मेटिक टिश्यू जो होते हैं वो जब नया सेल्स प्रोड्यूस करते हैं तो स्पेसिफिक फंक्शन, स्पेसिफिक वर्क के लिए काम में लगा दिया जाता है। और काम में लगा देने के बाद धीरे धीरे क्या होता है कि वो काम करते करते बूढ़ा हो जाता है, यानी अपनी एबिलिटी को खो देता है। अपनी एबिलिटी को लूज करने के बाद वो डेड हो जाता है, और डेड होकर के क्या हो जाता है, परमानेंट टिश्यू बन जाता है। परमानेंट टिश्यू बन जाता है, उसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, फिक्स्ड हो जाती है, उसकी शेप क्या होती है, फिक्स्ड हो जाती है। कोई भी डेड हो जाएगा तो थोड़े ना उसकी बॉडी में कोई बदलाव होगा, कोई चीज बदलाव होगी तो नहीं होगी। तो उस तरह से वो क्या होगा कि वो परमानेंट टिश्यू बन जाएगा, उसकी शेप साइज और सब कुछ जो होगा वो फिक्स हो जाएगा। डेथ होने के बाद कुछ बदलता नहीं है, हालांकि डीके होना, डीकम्पोज होना शुरू हो जाता है ह्यूमन बींग में और एनिमल में, प्लांट में ऐसी बहुत कम डिकम्पोज होता है। प्लांट डेड भी हो जाए, आप सालों साल उसे रख दें तब भी उसे कुछ नहीं होता। लकड़ी की आपकी कुर्सी बनी हुई है, आप जिस चेयर पे बैठे हैं, जिस बेंच पे बैठे हैं, ये सब लकड़ी की बनी हुई है, क्या ये 10 साल बाद रखेंगे तो क्या ये इसमें डिकम्पोज होकर के क्या हो जाएगा, बहुत कम होगा, ये सालों साल 25-50 साल ऐसे ही रह जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसमें डीकम्पोजिशन, डेड होने के बाद भी डीकम्पोजिशन की गुंजाइश नहीं रहती है, बहुत कम होती है। और जबकि एनिमल में क्या होता है, डेड होने के बाद डीकम्पोजिशन फटाफट शुरू हो जाता है और इस तरीके से दिक्कत हो जाती है, वो धीरे धीरे डीकम्पोज होकर के और खत्म हो जाता है। तो परमानेंट टिश्यू में क्या होता है कि जो मेरिस्मेटिक टिश्यू जो नया सेल्स बनाते हैं और नया सेल्स बनता है वो बन के और कुछ स्पेसिफिक वर्क फंक्शन पे लगा दिया जाता है, उस स्पेसिफिक वर्क फंक्शन पे करते करते उसका धीरे धीरे एबिलिटी को लूज कर देता है, और एबिलिटी को लूज करने के बाद उसकी एक फिक्स शेप और साइज बन जाती है और वो परमानेंट टिश्यू बन जाता है। सो व्हाट इज परमानेंट टिश्यू, लेट मी राइट दिस परमानेंट टिश्यू एंड व्हाट इज परमानेंट टिश्यू एंड हाउ टू डू दिस। सो दिस इज वी आर डिस्कसिंग टिश्यू and this is lecture number 3 and we are discussing now permanent tissue, right? Permanent tissue. So the cell formed by meristematic tissue has a specific role, but after functioning of time being, they lose their ability. Let me write on the next page. It is very not good. So, what is right here? Let me write here. Permanent tissue. The cell formed by meristematic tissue has a specific role
a specific role. Role has a specific role, and it lose their ability to divide further. Divide further. Lose their ability to divide further, and it takes further. ठीक है? Further. It has fixed shape, size, and structure. Thereafter, which is termed as permanent tissue. The process in which cells formed by meristematic tissue to turn into permanent tissue is called differentiation. ये differentiation होता है, right ना? This is called differentiation. So the different type of permanent tissue will form due to differentiation in specialization. Right na? Due to differentiation in now question is that why different type of permanent tissue can be formed, because they may be due to different specialization, they may have different type of they may or may not have cell walls, they may be thick or thin cell walls, there may be live or dead cells, right na? So depending upon the different type of specializations, permanent tissue can be divided in two types. Permanent tissue may be simple or complex. So that is why permanent tissue can be categorized on the basis of this differentiation in two types. It may be simple or complex. Their cell may be living or dead. They may have thick or thin cellulose wall. Their shape may be regular or irregular, right now? So depending upon the different type of
differentiation, it can be divided into basically two types. One is called simple permanent tissue and another is called complex permanent tissue. So you must be understand what is this permanent tissue. Permanent is what? Because something which is remain for longer period of time as it is, that is called permanent. Service bhi hoti hai, nokri hoti hai, to ek permanent hoti hai. Aur ek nokri kaisi hoti hai? Ek nokri hoti hai temporary. Permanent nokri mein kya hoti hai? Ki aadmi ko ek hi jagah par, ek hi office mein, ek hi position par lagbhag bahut dinon tak kaam karna hota hai. Aur kuch din tak kaam karne ke baad ho sakta hai ki uski promotion ho jaye, but uski nokri jo hoti hai wo permanent hoti hai. Phir baad mein jaake wo retire ho jata hai. जब उसमें ग्रोथ की गुंजाइश नहीं रहती, जब उसमें नया कोई थिंकिंग स्किल डेवलप होने की गुंजाइश नहीं रहती, जब उसको अपनी ड्यूटी परफॉर्म करने, वो अपनी ड्यूटी परफॉर्म करने की एबिलिटी को लूज कर देता है, तब हम क्या कहते हैं कि आप अब क्या हो जाएं, अब आप रिटायर हो जाएं. तो यहां पर परमानेंट का मतलब यह है कि दोज व्हिच विल रिमेन सेम फॉर लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. अगर longer period of time तक same रहता है, तो उसको हम कहते हैं permanent tissue. तो permanent tissue basically बनता कहाँ से है? तो meristematic, जैसा कि हमने कहा है कि meristematic tissue is father of or parent of all tissues, so it can generate a new cells. वो cells को एक काम देता है. It has a specific role and function to do this work. And after doing this work, they lose their ability. And after losing their ability, ability for what? Ability to divide the cells and generate the cells. So when they lose their power to divide the cells, then what will happen? They will have a definite shape and size and structure, and different due to different specific shape and size and structure, they are turned as a permanent tissue, and this process is called differentiation. So due to differentiation, meristematic tissue will turn into permanent tissue. ये बात हम कह सकते हैं. और permanent tissue कितने तरह का होता है? दो तरह का होता है, एक simple permanent tissue, एक complex permanent tissue. ऐसा इसलिए होता है कि इसकी differentiation जो होती है, specialized differentiation की वजह से इसमें अलग-अलग तरह से हम permanent tissue को categorize कर सकते हैं. इनके बीच में क्या difference है? वो हम perimerismatic और permanent tissue के बीच में क्या difference है? ये हम अगली lecture में सीखने की कोशिश करते हैं. आज की क्लास में इतना ही, और आई होप आपको ये समझ में आया होगा. और चूंकि हर एक क्लास के बाद हम एक वर्कशीट करते हैं, इसलिए क्लास इतनी ही है. अगली क्लास में फिर बात होगी, और बात सिंपल परमानेंट टिश्यू की होगी. लेकिन तब तक एक दो इम्पोर्टेंट बात आपको बता दूं, जो मुझे पहले दिन बताना चाहिए था लेकिन हमने बताया नहीं था, सोचा था कि बीच में बताऊंगा. एक जो टिश्यू की स्टडी करते हैं उसको क्या कहते हैं? ये एक जनरल नॉलेज टाइप का चीज है. वैसे तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी हो सकता है आ जाए, लेकिन एक जनरल नॉलेज टाइप का चीज है कि स्टडी ऑफ टिश्यू इज कॉल्ड हिस्टोलॉजी. आपको पता है, तो इसको लिख सकते हैं आप चाहे तो, कि स्टडी ऑफ टिश्यू इज कॉल्ड हिस्टोलॉजी. सो स्टडी ऑफ टिश्यू इज कॉल्ड, लेट मी राइट हियर, द स्टडी ऑफ टिश्यू is called histology, right? Histo means होता है tissue, Latin word है, logy means study, so it is a tissue study, so it is called histology. So study of tissue is called histology. तो आप जानना चाहेंगे कि कौन सा, सबके जैसे कि father of होता है, father of this, father of that, तो father of histology किसको कहते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि Marcello Malpighi is called father of histology. अब सवाल ये है कि आपको फिर थोड़ा दिमाग आएगा,
अच्छा ये बात है, अगर मार्सेलो मालपिग्गी को फादर ऑफ हिस्टोलॉजी कहते हैं तो ये हिस्टोलॉजिस्ट शब्द किसने दिया था, फादर ऑफ हिस्टोलॉजी, हिस्टोलॉजिस्ट शब्द किसने डेवलप किया था और किसने दिया था, तो इसको हम कह सकते हैं कि हिस्टोलॉजी जो दिया था वर्ड वो कौन था, जानिए इसको, उनका नाम था मेयर। मेयर जो थे उन्होंने सबसे पहले इस टर्म को, हिस्टोलॉजी शब्द को क्वाइन किया था और उनका नाम था मेयर। और इन्होंने ये मेयर जो एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने ये काम 1819 में किया था, 1819 में। और जो एक और इम्पोर्टेंट है, टिशू शब्द, टिशू शब्द किसने सबसे पहले क्वाइन किया था, तो टिशू शब्द को क्वाइन किया था सबसे पहले बीचेट ने, बीचेट ने किया था। और बीचेट ने कब किया था ये काम, 1792 में बताया था, सबसे पहले उसने नाम टिशू बताया था। ये बात आपको जान करके थोड़ी सी मजा आया होगा, और ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो काम की है, याद रखें तो अच्छा है, नहीं याद रखें तब भी इसमें कोई बुरी बात नहीं है, एज सच इसको याद रखना इतना जरूरी भी नहीं है, बट फिर भी जस्ट इंटरेस्टिंग पॉइंट, दीज आर सम ऑफ इंटरेस्टिंग पॉइंट एंड यू मे रिमेम्बर इट, एंड होपफुली आपको ये जो परमानेंट टिश्यू क्या है, कैसा है, ये आपको समझ आ गया होगा। अब हम सिंपल परमानेंट टिश्यू की चर्चा अगली क्लास में करेंगे, तो आई होप आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, अगर कोई दिक्कत है भी तो आप हमें लिख सकते हैं और हमारी मेल आईडी पे arvindsinghacademy@gmail.com, सो जरूर हम जवाब देंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग, कीप वाचिंग एंड शेयर अमंग योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब आवर चैनल एज वेल, थैंक यू, गॉड ब्लेस।